ଆଚୁଛି ପ୍ରାର୍ଥୀ ଘୋଷଣା କଲା ବିଜେଡି ଯେହେତୁ ରାଜ୍ୟସଭା ନିର୍ବାଚନ ଉପନିର୍ବାଚନ ପାଇଁ ପ୍ରାର୍ଥୀ ଘୋଷଣାର ରହିଥିଲା ଯେଉଁଥିପାଇଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯାହା ଖବର ଆସୁଛି ରାଜ୍ୟସଭା ନିର୍ବାଚନ ଉପନିର୍ବାଚନ ପାଇଁ ପ୍ରାର୍ଥୀ ଘୋଷଣା କରିସାରିଛି ବିଜେଡି ଏବଂ ଯେଉଁ କଥା କୁହାଯାଉଥିଲା ପ୍ରସନ୍ନ ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ଏନ୍ ଭାସ୍କର ରାଓ ଏବଂ ସସ୍ମିତ ପାତ୍ର ରାଜ୍ୟସଭା କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଶେଷ ହେବା ପରେ ଏହି ତିନୋଟି ଆସନ ପାଇଁ ନିର୍ବାଚନ ଯେଉଁ ରହିଥିଲା ଯେଉଁଥିପାଇଁ ପ୍ରାର୍ଥୀ ଘୋଷଣା କରାଯାଇଛି ଚାରି ରାଜ୍ୟସଭା ଆସନ ପାଇଁ ପ୍ରାର୍ଥୀ ଘୋଷଣା କରିଛି ବିଜେଡି ଯାହା ଖବର ଆସୁଛି ରାଜ୍ୟସଭା ପାଇଁ ପ୍ରାର୍ଥୀ ଘୋଷଣା କରିଛି ବିଜେଡି ରାଜ୍ୟସଭା ପାଇଁ ନିର୍ବାଚନ ଉପନିର୍ବାଚନ ପ୍ରାର୍ଥୀ ଘୋଷଣା ହୋଇଛି ପ୍ରାର୍ଥୀ ଘୋଷଣା କରିଛି ବିଜେଡି ସୁଲତା ଦେଓ ମାନସ ମଙ୍ଗରାଜ ସସ୍ମିତ ପାତ୍ର ନିରଞ୍ଜନ ବିଶିଙ୍କ ନାଁରେ ମୋହର ମାରିଛନ୍ତି ଦଳର ସୁପ୍ରିମୋ ପ୍ରସନ୍ନ ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ଏନ୍ ଭାସ୍କର ରାଓ ଏବଂ ସସ୍ମିତ ପାତ୍ରଙ୍କ ରାଜ୍ୟସଭା କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଶେଷ ହେବା ପରେ ତିନୋଟି ଆସନ ବିଶେଷ କରି ଖାଲି ପଡ଼ିଥିଲା ଏବଂ ଯେଉଁଥିପାଇଁ ନିର୍ବାଚନ ହେଉଛି ଆସନ୍ତା 31 ତାରିଖରେ ଏହି ତିନୋଟି ଆସନ ପାଇଁ ନାମାଙ୍କନ ଦାଖଲ ଶେଷ ଦିନ ରହିଛି ସେହିପରି ମେୟର ଭାବେ ବିଜୟ ହେବା ପରେ ସୁଭାଷ ସିଂ ରାଜ୍ୟସଭା ସାଂସଦ ପଦରୁ ଇସ୍ତଫା ଦେଇଥିଲେ ସୁଭାଷଙ୍କ ଇସ୍ତଫା ପରେ ଉପନିର୍ବାଚନ ହେଉଛି ଉପନିର୍ବାଚନ ପାଇଁ ଜୁନ୍ 2 ତାରିଖ ରହିଛି ପ୍ରାର୍ଥୀପତ୍ର ଦାଖଲ ଶେଷ ଦିନ ବିଧାୟକଙ୍କ ସଂଖ୍ୟା ଦୃଷ୍ଟିରୁ 4ଟି ଯାକ ଆସନ ବିଜେଡି ଅକ୍ତିଆର କରିବା ନିଶ୍ଚିତ ତେବେ କେଉଁ 4 ଜଣଙ୍କୁ ନବୀନ ଦିଲ୍ଲୀ ଦରବାରକୁ ପଠାଇବେ ତାହା ସବୁଠୁ ସସ୍ପେନ୍ସ ଜାରି ରହିଛି ଏବଂ ଆରି ମଧ୍ୟରେ ଯେଉଁ ନାଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ ସାମ୍ନାକୁ ଆସୁଛି 4 ଜଣଙ୍କ ନାଁ ଘୋଷଣା କରାଯାଇଛି ରାଜ୍ୟସଭା ପାଇଁ ଅର୍ଥାତ୍ ରାଜ୍ୟସଭା ନିର୍ବାଚନ ଏବଂ ଉପନିର୍ବାଚନ ପାଇଁ ପ୍ରାର୍ଥୀ ଘୋଷଣା କରାଯାଇଛି ପ୍ରାର୍ଥୀ ଘୋଷଣା କରିଛି ବିଜେଡି ସୁଲତା ଦେଓ ମାନସ ମଙ୍ଗରାଜ ସସ୍ମିତ ପାତ୍ର ନିରଞ୍ଜନ ବିଶିଙ୍କ ନାଁରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ ମୋହର ମାରିଛନ୍ତି ଦଳର ସୁପ୍ରିମୋ ତେବେ ଜାଣିଛନ୍ତି ଯେ ପ୍ରସନ୍ନ ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ଏବଂ ଏନ୍ ଭାସ୍କର ରାଓ ଏବଂ ସସ୍ମିତ ପାତ୍ରଙ୍କ ରାଜ୍ୟସଭା କାର୍ଯ୍ୟକାଳ ଯେତେବେଳେ ଶେଷ ହେଉଛି ଯେଉଁଥିପାଇଁ ଏହି ତିନୋଟି ଆସନ ପାଇଁ ନିର୍ବାଚନ ହେଉଛି ଆରି ମଧ୍ୟରେ ବିଜେଡି ପ୍ରାର୍ଥୀଙ୍କ ନାଁ ଘୋଷଣା କରିଛି ଯେଉଁ ରହିଛନ୍ତି ପ୍ରାର୍ଥୀ ସୁଲତା ଦେଓ ମାନସ ମଙ୍ଗରାଜ ସସ୍ମିତ ପାତ୍ର ନିରଞ୍ଜନ ବିଶିଙ୍କ ନାଁରେ ମୋହର ମାରିଛନ୍ତି ଦଳର ସୁପ୍ରିମୋ ତେବେ ପ୍ରସନ୍ନ ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ଏନ୍ ଭାସ୍କର ରାଓ ଏବଂ ସସ୍ମିତ ପାତ୍ରଙ୍କର ରାଜ୍ୟସଭା କାର୍ଯ୍ୟକାଳ ଯେତେବେଳେ ଶେଷ ହେଉଥିଲା ଏହି ତିନୋଟି ଯାକ ଆସନ ଖାଲି ପଡ଼ିଥିଲା ଯେଉଁଥିପାଇଁ ନିର୍ବାଚନ ହେଉଛି କିନ୍ତୁ ଯାହା ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ ଖବର ଆସି ପହଞ୍ଚୁଛି ବଡ଼ ଖବର ଯେ 4 ଜଣଙ୍କ ନାଁ ବିଜେଡି ସୁପ୍ରିମୋ 4 ଜଣଙ୍କ ନାଁରେ ମୋହର ମାରିଛନ୍ତି ସେ 4 ଜଣଙ୍କ ନାଁ କହି ରଖୁଛି ସୁଲତା ଦେଓ ମାନସ ମଙ୍ଗରାଜ ସସ୍ମିତ ପାତ୍ର ନିରଞ୍ଜନ ବିଶିଙ୍କ ନାଁରେ ମୋହର ମାରିଛନ୍ତି ଦଳର ସୁପ୍ରିମୋ ତେବେ ପ୍ରସନ୍ନ ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ଏନ୍ ଭାସ୍କର ରାଓ ଏବଂ ସସ୍ମିତ ପାତ୍ରଙ୍କ ରାଜ୍ୟସଭା କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଯେତେବେଳେ ଶେଷ ହେଉଛି ଆରି ପରେ ଏହି ତିନୋଟି ଆସନ ପାଇଁ ନିର୍ବାଚନ ହେଉଛି ଆସନ୍ତା 31 ତାରିଖରେ ଏହି 3 ଜଣଙ୍କ ଆସନ ପାଇଁ ନାମାଙ୍କନ ଦାଖଲର ଶେଷ ଦିନ ରହିଛି ଆରି ମଧ୍ୟରେ 4 ଜଣଙ୍କ ନାଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ ଘୋଷଣା କରାଯାଇଛି ସୁଲତା ଦେଓ ସସ୍ମିତ ପାତ୍ର ମାନସ ମଙ୍ଗରାଜ ଏବଂ ନିରଞ୍ଜନ ବିଶି ଏହି 4 ଜଣଙ୍କ ନାଁରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ ମୋହର ମରାଯାଇଛି ଯାହା ବଡ଼ ଖବର ଆସୁଛି ରାଜ୍ୟସଭା ପାଇଁ ନିର୍ବାଚନ ଓ ଉପନିର୍ବାଚନ ପାଇଁ ପ୍ରାର୍ଥୀଙ୍କ ନାଁ ଘୋଷଣା କରିଛି ବିଜେଡି ତେବେ 4 ଜଣଙ୍କ ନାଁ ହେଉଛି ସୁଲତା ଦେଓ ମାନସ ମଙ୍ଗରାଜ ସସ୍ମିତ ପାତ୍ର ନିରଞ୍ଜନ ବିଶି ଏହି 4 ଜଣଙ୍କ ନାଁରେ ବିଜେଡି ସୁପ୍ରିମୋ ମୋହର ମାରିଛନ୍ତି ତେବେ ଆସନ ଯେତେବେଳେ ରାଜ୍ୟସଭା କାର୍ଯ୍ୟକାଳ ଶେଷ ହେଉଥିଲା ବିଶେଷ କରି ପ୍ରସନ୍ନ ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ଏନ୍ ଭାସ୍କର ରାଓ ଏବଂ ସସ୍ମିତ ପାତ୍ରଙ୍କର ଯେଉଁଥିପାଇଁ 3ଟି ଯାକ ଆସନ ଖାଲି ପଡ଼ିଥିଲା ଯେଉଁଥିପାଇଁ ନାଁ ଘୋଷଣା କରାଯାଇଛି ସେ ପର୍ଯ୍ୟାୟ ଦେଖିବେ ମେୟର ଭାବେ ବିଜୟ ହେବା ପରେ ସୁଭାଷ ସିଂ ରାଜ୍ୟସଭା ସାଂସଦ ପଦରୁ ଯେହେତୁ ଇସ୍ତଫା ଦେଇଥିଲେ ତେଣୁ ଇଏ ଆଉ ଏକ ଆସନ ଥିଲା ଯେଉଁ 4 ଜଣ ଆସନ ପାଇଁ ଯେଉଁ କଥା କୁହାଯାଉଥିଲା ଯେ ହିଁ 4ଟି ଯାକ ଆସନ ହିଁ ବିଜେଡି ହିଁ ନାଁରେ ଆସିବ ଏବଂ ଯେଉଁଥିପାଇଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେଉଁ 4 ଜଣଙ୍କ ନାଁ ସାମ୍ନାକୁ ଆସୁଛି 4 ଜଣ ହେଉଛନ୍ତି ସସ୍ମିତ ପାତ୍ର ସୁଲତା ଦେଓ ମାନସ ମଙ୍ଗରାଜ ନିରଞ୍ଜନ ବିଶି ଏହି 4 ଜଣଙ୍କ ନାଁରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ ମୋହର ମରାଯାଇଛି ବିଜେଡି ପକ୍ଷରୁ ବିଜେଡି ସୁପ୍ରିମୋ ଏହି 4 ଜଣଙ୍କ ନାଁରେ ମୋହର ମାରିଛନ୍ତି ଉପନିର୍ବାଚନ ଏବଂ ନିର୍ବାଚନ ପାଇଁ ପ୍ରାର୍ଥୀ ଘୋଷଣା ହୋଇଛନ୍ତି ପ୍ରାର୍ଥୀ ଘୋଷଣା କଲା ବିଜେଡି ସୁଲତା ଦେଓ ମାନସ ମଙ୍ଗରାଜ ସସ୍ମିତ ପାତ୍ର ନିରଞ୍ଜନ ବିଶିଙ୍କ ନାଁରେ ମୋହର ମାରିଛନ୍ତି ଦଳର ସୁପ୍ରିମୋ ତେବେ
तीनोटी जाक आसन पर निर्वाचन होउची आसंता 31 तारीख में तीनोटी आसन पर नामांकन दाखल शेष दिन रही है। देखिए मेयर भाव में विजयी होगा पर सुभाष सिंह राज्यसभा सांसद पदर इस्तफा देते जो आसन काली पड़ा सुभाष इस्तफा पर उपनिर्वाचन होनिर्वाचन जून 2 तारीख रही प्रार्थीपत्र दाखल शेष दिन यार मध्य चारि राज्यसभा आसन पर प्रार्थी घोषणा करी बीजेडी चारि जन ना रही सुलता देव मानस मंगरा सस्मित पात्र निरंजन बीसी ए चारि जन ना वर्तमान बीजेडी सुप्रीमो मोहर मारी अर्थात ये चारि जन भोट हे अर्थात जो तीनोटी आसन खाली पड़ा जितेबाला कार्यकाल सरुला एवं अन्यपटे सुभाष सिंह मेयर जितेबाला इस्तफा दे आसन खाली पड़ा। अधिक आलोचना करवा दिव्यज्योति महांती आम प्रतिनिधि आम सहित जोड़ दिव्य जो कल्पना जल्पना लगी रही जो चर्चा लगी रही पूर्णच्छेद पड़ी चारि जन प्रार्थी ना वर्तमान बीजेडी घोषणा कर सारी जो चर्चा आलोचना तार अंत घटी मास्टर स्कूल बाहर जे लोक को दि जाए पश्चिम ओडिशार आदिवासी चेहरा तेरे राज्यसभा पाई निर्वाचन उपनिर्वाचन प्रार्थी घोषणा होती प्रार्थी घोषणा बीजेडी सुप्रीमो सुलता देव मानस मंगरा सस्मित पात्र निरंजन बिसी ना मोहर मारी बीजेडी सुप्रीमो एवं जो चारि जन ना सामना को आसुच्छे देखाए पश्चिम ओडिशार आदिवासी नेता निरंजन बिसी बीजेडी वर्तमान घोषणा कर प्रसन्न आचार्य एन भास्कर राव और सस्मित पात्र राज्यसभा कार्यकाल जो शेष होनि जाक आसन खाली पड़ा अंपटे देखिए मेयर भाव विजय होगापर सुभाष सिंह जिते बड़े राज्यसभा सांसद पदर इस्तफा देते आसन खाली पड़ा और जो चारोटी जाक आसन वर्तमान निर्वाचन उपनिर्वाचन होई तारीख रही प्रार्थीपत्र दाखल शेष दिन अर्थात उपनिर्वाचन जो टाइम रही टाइमिंग रही जून 2 तारीख रही प्रार्थीपत्र दाखल शेष दिन अर्थात बीजेडी जो कथा कहला चारि प्रार्थी ही बीजेडी रु रे जो वर्तमान समय ये कल्पना जल्पनार सब अंत घटी बीजेडी सुप्रीमो चारि जन प्रार्थी ना मोहर मारी सुलता देव मानस मंगरा सस्मित पात्र निरंजन बिसी एवं विशेषकर जो देखा जाए पश्चिम ओडिशार आदिवासी नेता होती निरंजन बिसी जहां ना बीजेडी सुप्रीमो नवीन पटनायक मोहर मारी सामना को आसुची। अधिक आलोचना करवा पुणि थे प्रतिनिधि दिव्यज्योति महांती जोड़ दिव्य चारि जन ना घोषणा सरी जहाँ आकलन कराला ये ही ना सामना को आसी पारे देखते निवेदन निश्चित भाव में जो कल्पना जल्पना लगे तार अंत घटी निरंजन बिसी निहाती भाव में मास्टर कार्ड खेला जाइए कहुच्छ कारण निरंजन बिसी ना चर्चार नाला और पश्चिम ओडिशा कार्ड खेला जाए सहित आदिवासी कार्ड मैं खेलाई निरंजन बिसींर जी आप देखिए जहाँ क्यारिययर हिस्ट्री कौच से जो पश्चिम ओडिशा आदिवासी संघ रही तार से जेनेल सेक्रेटरी थे दुई दुईटी कार्ड खेलवाप चेषा कर निरंजन बिसी क्षेत्र में निरंजन बिसी गणमाध्यम जो चर्चा होता पावर कोर्ट में जो चर्चा होता ता भितर निरंजन बिसी ना नाला निरंजन बिसी से चर्चा नथिले जदिव पश्चिम ओडिशा श्रीमय मिश्र ना चर्चा होता असित त्रिपाठी ना चर्चा होता यह तमाम किसी नेता नाम चर्चा होता कलिकेश सिंह ना चर्चा होता किंतु आप देखिए सबुठ चर्चा ठू बाहर निरंजन बिसी ना चर्चा जितेबाला हो नाला तापर क्योंकि निरंजन बिसी को आज राज्यसभा पठा जाऊँगी बीजेडी राज्यसभा पठाऊँगी निहाती भाव में दुई दुईट कार्ड खेलने चेषा कर अंपटे सुलता देव सुलता देव को आप जानते पूर्वर मेयर परजेडी चेषा करता से भुवनेश्वर मेयर किभली हे एक बीजेडी चेषा करड़ा करने कहुला कितु परवर्त समय कौन कारणवशत से मेयर प्रार्थी हो पार नुलता देव बर्तमान राज्यसभा पठाई फुल टर्म पर पठा जा पूर्णकालीन छः वर्ष पर सुलता देव जा राज्यसभा सस्मित पात्र को पुण थे रिपीट कराई मुझे पूर्व कहती सस्मित पात्र जो परफॉर्मेंस बहुत भल था मुख्यमंत्री प्रशंसा करते हिसाब से पुण थे राज्यसभा पठा जा राज्यसभा जो ओडिशा जो आभिमुख्य
दलर जो आभिमुख्य स्पष्ट भाव रखापी जेहेतु आउ कौन वरिष्ठ नेता नहांती प्रसन्न आचार्य भाई आहरी तमाम नेता जो मैंने कथा रखुले ओडिशार से आभिमुख्य स्पष्ट भाव रखुले से भाई चेहरा नहांती से सस्मित पात्र को पुणे रिपीट कराई कह चार वर्ष पर जो उपनिर्वाचन होती सुभाष सिंह जगार से ही जगह रिपीट होती सस्मित पात्र से चार वर्ष तक कार्यकाल रे चार वर्ष पर राज्यसभा अंपटे सनातन जी रही आम कह निरंजन बिसी छः वर्ष पूरा पूर्णकालीन भाव पठा जा राज्यसभा सहित मानस मंगराज जी गणमाध्यम परामर्शदाता भाव में संभालुले पावर कॉर्डर बहुत निकटतर ताकू वर्तमान राज्यसभा पठाई सुप्रीमो भरोसा कर चार चारोटी चेहरा बर्तमान बछाई चार आसन पर एक तारीख जेहेतु लास्ट डेट रही तीनोटी निर्वाचन जो शेष तारीख प्रार्थीपत्र शेष तारीख रही से हुए तो आसंता काली ना भी पर दिन अर्थात सोमवार दिन कि मंगलवार दिन यो चारिजन जाक नोमेसन फाइल करे जहाँ चर्चा आलोचना होसंता काली जेहेतु मुख्यमंत्री जाउछंती दिल्ली तो क्यों ना क्यों पूर्व समस्ते मुख्यमंत्री भेटे और समस्ते मुख्यमंत्री से आलोचना करेंगे मुख्यमंत्री सब जो टीप्स नेपर जाए नोमेसन फाइल करेंगे एक कहूँ निहत भाव में चार चार चेहरा भितर सब अधिक चर्चा आलोचना निरंजन बिसी ना को लेकर कारण पश्चिम ओडिशा आदिवासी चेहरा और आदिवासी हक को नहीं विभिन्न समय लड़ई करते जो पश्चिम ओडिशा आदिवासी ओलफेयर रही से जनरल सेक्रेटरी रही है निहत भाव में चर्चा जो होता चर्चा टू बाहर पश्चिम ओडिशार कैंडिडेट दिखाई है जेहेतु पश्चिम ओडिशा बर्तमान गोटे निर्वाचन रही स्थित क्यों ना क्यों मुख्यमंत्री बीजेडी सुप्रीमो चाहते समस्त ध्यान आकर्षण करने समस्त ध्यान को केन्द्रीभूत करने निरंजन बिसी मध्यम निहत भाव में गोटे मास्टर कार्ड बोली आम कहीपर अंपटे सुलता देव को जो दि जाएगी उपकूल चेहरा और अंपटे आप देखिए मानस मंगरा से उपकूल आसुँचे आउ जो अनेक चर्चा आलोचना होता प्रदीप माझी हूँ तो जापारती प्रदीप माझी भरोसा कर पार नहीं दल जो कथा चर्चा आलोचना होता जे प्रदीप माझी जो मिशी थे दल में प्रतिश्रुति दिखाई से राज्यसभा जीवे राज्यसभा पठाजी बोली प्रतिश्रुति दिखाई किंतु बर्तमान पठा जाए जमी पूर्व आप देखिए कहींपर प्रसन्न पाठशाणी जी भुवनेश्वर पूर्वतन सांसद रही ब्रह्मपुर जी पूर्वतन विधायक चाऊ पट्टनायक रमेश चंद्र चाऊ पट्टनायक प्रसिद्ध होता से आशावादी थे काले हुए तो पठा जा एथर से खोलाखोली भाव में गणमाध्यम कही चाऊ पट्टनायक एक निजे जदि मानविकता थी तेल एथर पठा जाथर पठा जाए निहाती भाव में जो चारजन चेहरा बर्तन सामना को आसर सुलता देव मानस मंगराज सस्मित पात्र निरंजन बिसी किंतु अन्य जो मैंने आशायी थे पाखापाखि 40 रु अधिक आशायी राज्यसभा रेस पावर कॉर्डर से लबि चलते कितुपर निराश होगा पड़ी जमीक आप जानते सुब्रत बागची स्त्री ना चर्चा होता सहित आप देखिए कलिकेश सिंह देव अंपटे आम कहीपर अगर जो तमाम नेता मैंने रही से लबि चलते कि सुप्रीमो भरोसा कर पारिना सस्मित पात्र भरोसा कराँ सुनता देव भरोसा कराँ अर्थात जो मैंने गणमाध्यम विभिन्न समय कहीपर चर्चा रही गणमाध्यम दलपाई पूरा लड़ी जोरदार भाव में विपक्ष विरोधी सहित जोरदार लड़े कर गणमाध्यम कहीपर दलर आभिमुख्य स्पष्ट रखिंट जेहेतु राज्यसभा निजे सस्मित पात्र दलर आभिमुख्य को स्पष्ट कर राज्यर जो दाबी रही उठाई यही किसी प्रसंग नहीं सस्मित पात्र सुलता पठाई मानस मंगराज कथाई आसी मानस मंगराज को ये पठाई चर्चा हो जेहेतु से पावर कॉर्डर अति निकटतर और पावर कॉर्डर सहित बहुत घनिष्ठ संपर्क रही मानस मंगराज पठाई आउ गोटे कथा कहीपर जो मैंने निराश होती भितर सब अधिक निराश होती रमेश चंद्र चाऊ पट्टनायक प्रसन्न पाठशाणी कारण से पूर्व दुई थर जो प्रसिद्धि मिलता तापर पठा जाए दुई थर निराश होते ये तृतीय थर पर निराश होगा पड़ी अंपटे प्रदीप माझी मैं निराश होती आम कहीपर कारण प्रदीप माझी जो मिशी दल में से समय प्रसिद्ध होता है जो राज्यसभा पठाई जहाँ चर्चा आलोचना किसी पूर्व होता जे प्रदीप माझी को दल चाहूला जे जो सुभाष सिंह जो आसन खाली होती चार वर्ष जो कार्यकाल रही से ही जगह प्रदीप माझी पठाईपाई कि प्रदीप माझी राजी हो नाते प्रदीप माझी कही प्रसिद्ध होता पूर्णकालीन छः वर्ष पर राज्यसभा पठा जा बर्तमान कहीं चार वर्ष पर पठा एक प्रश्न करते बर्तमान पठा जाऊना अर्थात काटि दिखाई लिस्ट रू राज्यसभा लिस्ट रू जो चार्ट ना स्पष्ट भाव सामना को आसी निहत भाव में तीन जन अधिक निराश होती से होती रमेश चंद्र चाऊ पट्टनायक प्रसन्न पाठशाणी और बर्तमान जो जो नेता कांग्रेस छाड़ी बीजेडी मिशिले से होती प्रदीप माझी सहित कलिकेश सिंहदेव निराश होती कारण आप जानते बलांगीर राजपरिवार चेहरा हिसाब से
जेहेतु अनंग उदय सिंधु होती मुख्यमंत्री बंधु और कौनसी सदस्य बर्तमान राजनीति में सक्रिय नाहांती जदिओ संगठन सक्रिय अच्छा किंतु कौनसी पदपदवी नाहांती चर्चा आलोचना होता हुए तो कौन ना कौन स्थान में एथर राज्यसभा जो आसन चारोटी खाली होते कलिक सिंहदेव को भरोसा राज्यसभा पठा कि निराश होगा पड़ी अंपटे उपकूल तमाम नेता थे जमी रवींद्र जेना नाम चर्चा होता बालेश्वर से जेहतु रवींद्र जेना गोटे फोकस और सब दबदबा रही आए कि रवींद्र जेना को निराश होगा पड़ी ता सहित आहरी अनेक दक्षिण जो चेहरा रही से निराश होगा पड़ी निहत भाव में अनेक नेता निराश होती यही चारज बाजीमात कर सुलता देव सस्मित पात्र मानस मंगराज और निरंजन बिसी यही चारज बर्तमान बाजीमात कर जे निरंजन बिसी पश्चिम ना सामना को आसला कितु ये रेस रे नथिले आमे भी पूर्व दिव्य आपोर्ट कर देखी रेस रे जो मैंने विशेषकर जो मान ना सामना को आसला आपड़ देखते गोटे पटे रमेश चंद्र चौपटनायक कथा कहले प्रशांत पारसाणी कथा कहले प्रदीप माझी कथा कहले एम सब आशाई थे आम शुणी कहते जदि मानविकता थी से पठाइबे कि मानविकता रखि ना मुखिया जो पुणी थे से सस्मित पात्र भरोसा कर सुलता देव भरोसा कर सब बड़ कथा हूँ निरंजन बिसी को आने ना सामना करवा ना मोहर मार दिव्यला कौन स्ट्राटेजी थे सुप्रीमो कार्ड प्रकृत में खेल देखु गणमाम जो सब खबर प्रसारण होता आम जो खबर प्रसारण करूँ से आप देखिए सुलता देव ना आम दे सुलता देव जाऊँच एक आम स्पष्ट करते सहित सस्मित पात्र रिपीट होती एक स्पष्ट करते मानस मंगराज को पठा जाऊँ एक स्पष्ट करते एक स्पष्ट भाव में आम प्रसारण करते यही तीन चेहरा राज्यसभा जाऊँ कितु निरंजन बिसी जाऊँ एक जाना ना मुझे पूर्व कही आसी विभिन्न समय जो राज्यसभा हो लोकसभा हो कैंडिडेट घोषणा कराए मुख्यमंत्री अर्थात बीजेडी सुप्रीमो नवीन पटनायक सबुबले मास्टर कार्ड खेली था गोटे मास्टर कार्ड एथर थिला एक आम खबर मध्य प्रसारण करूँ जे जो चारोटी आसन खाली होती गोटे मास्टर कार्ड रही से मास्टर कार्ड कौन ताक शेष मुहूर्त पर्यंत शंका थिला जे से मास्टर कार्ड कौन हे किए जाऊँच मास्टर कार्ड राज्यसभा निहाती भाव जो फल आसला सामना को जो राज्यसभा सीट आसन घोषणा करागला प्रार्थी नाम घोषणा करागला से ही समय मास्टर कार्ड में निरंजन बिसी सामना को निरंजन बिसी जो आम इतिहास देखिले क्यारियर जो देखा आम मुझे पूर्व कहते से आदिवासी वेलफेयर पश्चिम संघर जनरल सेक्रेटरी रही आदिवासी चेहरा हिसाब से बहुत से दक्षता रही से आदिवासी हक से लड़े करते तो से अणा जा आदिवासी भोट को किभ बीजेडी आड़ को अणा जा पारे जेहतु आगे 2024 साधारण निर्वाचन रही आदिवासी विशेषकर पश्चिम ओडिशा रे बीजेपी जेहतु दबदबा रही बीजेपी से भल कर सबुबले आदिवासी भोट अनेक समय आप देखिए बीजेपी आड़ को जाए जुएल ओराम जे आदिवासी चेहरा रही बीजेपी ठूँ नहीं अन्य तमाम चेहरा जो मैंने आदिवासी नेता हिसाब से विशेष आरंभ कर आहरी अनेक चेहरा रही बीजेपी में जो मैंने आदिवासी चेहरा हिसाब से प्रतिपादित होती से सक्सेस होती भल पदपदवी मिली से क्यों ना क्यों टक्कर देवाई बर्तमान बीजेडी आदिवासी चेहरा हिसाब से पश्चिम ओडिशा निरंजन बिसी को सामना को आनी राज्यसभा पठाई निहाती भाव में 2024 साधारण निर्वाचन ये हूँ गोटे ब्लू प्रिंट चर्चा होती जेहेतु आउ दुई वर्ष रही 2024 साधारण निर्वाचन को से जो राज्यसभा अंक कसा जाजेडी में से भितर आदिवासी चेहरा पश्चिम ओडिशा चेहरा को गुरुत्व दिखाई अंपटे जो मैंने दलर संगठन स्तर में भल कम करुले संगठन स्तर गोटे बार्ता देवाक चेषा कराई जो मैंने दलपाई भल कम करस्कार मिल से ही अर्थर से ही गणित सुलता देव को पठा जा राज्यसभा आउ गोटे कथा देखिए आप मानस मंगराज मुझे पूर्व कही आसूँ पावर कॉरिडोर सहित जिते घनिष्ठ होते पुरस्कार मिल एक प्रमाणित हो मानस मंगराज क्षेत्र में जेहेतु से पावर कॉरिडोर सहित घनिष्ठ थे पावर कॉरिडोर जहाँ कि भी रणनीति हुए से गोटे अवदान थाए बोली चर्चा आलोचना हुए और पावर कॉरिडोर प्रत्येक कार्य भागीदारी रही है एक क्यों ना क्यों पूर्व समय जानते आज जो मानस मंगराज को राज्यसभा पठा जा पूर्णकालीन हिसाब से पठा हो एक स्पष्ट हो पावर कॉरिडोर सहित जी जिते घनिष्ठ होता से पुरस्कार मिल अंपटे आप देखिए सस्मित पात्र सस्मित पात्र पठा हो पूर्व कहती परफॉर्मेंस सब भल रही आसी मुख्यमंत्री प्रशंसा कर अंपटे राष्ट्रीय नेता मैंने प्रशंसा कर सस्मित पात्र परफॉर्मेंस को लेकर तो पुणी तो रिपीट कराई कारण बीजेडी से ही भाया चेहरा कहीं नहाँ राज्यसभा जीए
दलर आभिमुख्य को स्पष्ट भाव रखिपार उच्च स्वर से कहीपार आउ गोटे कथा हक को मागिपार यही जन चेहरा राज्यसभा नहाँ जेहेतु प्रसन्न आचार्य कार्यकाल शेष होशीन पात्र भरोसा करप्रिमो ए से राज्यसभा ओडिशार हक रखिए दलर जो हक को मागे और अंपटे दलर जो आभिमुख्य स्पष्ट भाव रखिपारे एक शशीन पात्र को भरोसा कराई चार वर्ष पठाऊ चर्चा आलोचना होता दिव्य आउ गोटे कथा जो क्या कहते विशेषकर प्रदीप माझी कथा कहते बेस आशाई थे खुशी थे कि हे तो राज्यसभा को पठा जाए पारे आपड़ देखु ना भी सामना कसला कि चर्चा था अंपटे आप देखते प्रसन्न पारसाणी क्या कहतु रमेश चंद्र चाउ पट्टनायक कथ कहतु जो कथ आप दिव्य कहते बर्तमान पावर कॉरीडोर यह चर्चा होए तो 2024 साधारण निर्वाचन गोटे ब्लू प्रिंट जो जहाँ कि मास्टर स्ट्रोक खेली नवीन आउ पश्चिम ओडिशार निरंजन बिशी ना सामना करते दिव्य गोटे बड़ इंपैक्ट पड़े कि जो असंतुष्ट है जो मैंने ना रही सामना को आसूँ असंतुष्ट है मैंने दल उपर खपा है तेणु कौटना कौट गोटे बड़ इंपैक्ट पड़े कि दिव्य स्वल्पर कहे देखो निश्चित भाव में विशेषकर आम जब प्रदीप माझी क्या देखा प्रदीप माझी जड़े टाणुआ आदिवासी नेता एक आप जानते से पूर्व निर्वाचित सांसद हो हिसाब से सामना को आोकसभा दक्षता प्रतिपात करतु जो से आशा नहीं आसी बीजेडी को भरोसा दिखाई से राज्यसभा पठाज एक क्यों ना क्यों 2024 साधारण निर्वाचन इफेक्ट पड़पे क्यों एक राजनैतिक महल जो अंदर महल रही चर्चा होेतु नाखुश रही प्रदीप माझी और किसी दिन तेज़े प्रदीप माझी निजे गणमाध्यम प्रतिक्रिया रखते जे समस्त आशा थाए बड़ पदपदे रहा कहीपर लोकसभा और राज्यसभा भाई उच्च स्थान को जीवा क्यों ना क्यों से संकेत देते पठा जाऊ जेहेतु पूर्व प्रतिश्रुति मिलता बर्तमान निराश होगा पड़ी यार क्यों ना क्यों 2024 साधारण निर्वाचन में गोटे इफेक्ट पड़पे राजनैतिक अंदर महल निराश अच्छा असंतुष्ट अच्छा गोटे बड़ इंपैक्ट पड़पे आसंता 2024 साधारण निर्वाचन में जहाँ अनेक चर्चा धन्यवाद दिव्यज्योति महांती भुवनेश्वर प्रतिनिधि आम सहित जोड़ी आमको सूचना दौले राज्यसभा निर्वाचन और उपनिर्वाचन प्रार्थी घोषणा कर सारी बीजेडी सुलता देव मानुष मंगराज सस्मित पात्र और निरंजन बिशी नाँ घोषणा कर दल समय सारी बिग ब्रेकिंग सारे मत विदाय दिंतु नमस्कार।